ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुर्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिकान्त श्रीराधा कान्त नमोस्तुते। तप्त कांचन गौरंगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि श्रीहरिप्रिये। आनंदलीलामय विग्रहाय हेमाभदिव्य छवि सुंदराय तस्मै महाप्रेम रसप्रदाय श्री चैतन्य चंद्राय नमो नमस्ते। नीलाम्बुजे श्यामलकोमलाङ्गं सीता समारोपितवामभागं पाणो महाशायकचारुचापं नमामि रामं रघुवंशनाथं। नमस्ते पवनपुत्र राक्षसदर्पदलन लंकापुरी विध्वंसना श्री हनुमान नमस्तुते। हरि बोल। धन्यवाद प्रणाम। श्री रामचरितमानस बालकांड पाठ को आगे बढ़ाते हैं। सुकृत पुंज मंजुलिमाला ज्ञान विराग विचार मराला धुनि अवरेव कविता गुण जाति मीन मनोहर ते बहु भाति अर्थ धर्म कामादिक चारी कहब ज्ञान विज्ञान विचारी नवरस जप तप जोग विरागा ते सब जलचर चारु तड़ागा सुकृति साधु नाम गुण गाना ते विचित्र जल विहग समाना संत सभा चाहू दिसियावराई श्रद्धारी तु बसंत समगाई भगति निरूपण विविध विधाना क्षमा दया दम लता बिताना समझम नियम फूल फल ज्ञाना हरिपद रति रस वेद बखाना और कथा अनेक प्रसंगा तेसु कपिक बहु वरन विहंगा पुलक बाटिका बागवन सुख सुबिहंग बिहारो मालि सुमन स्नेह जल सिंचत लोचन चारु सियावर राम मेरे प्रभु राम। जय सिया राम जय जय सिया राम जय सिया राम जय जय सिया राम। सुकृति के पुंज भौरों की सुंदर पंक्तियां हैं। ज्ञान वैराग मानस सरोवर के हंस है और कविता की ध्वनि वक्रोक्ति गुण और जाति अनेक प्रकार की मनोहर मछलियों के स्वरूप है। अर्थ धर्म काम मोक्ष ये चार ज्ञान विज्ञान का विचार का है कहना है। काव्य के नौरस जप तप और जोग ये सब वैराग्य के प्रसंग है और ये सुंदर सरोवर के जलचर जीव है। अब पुण्यात्मा जन साधुओं के और श्री राम नाम के गुणों का गान ही विचित्र जल पक्षियों के समान है। संतों की सभा इस सरोवर के चारों ओर की अमराई आम की बगीची है। श्रद्धा वसंत ऋतु के समान है। वसंत ऋतु में अमराई में बौर की खुशबू चारों तरफ जैसे फैल जाता है। नाना प्रकार से भक्ति का निरूपण क्षमा दया तथा दम लताओं के मंडप है। मन का निग्रह नियम स्वाध्याय ईश्वर प्रणिधान ये सब उसके फूल है। ज्ञान फल है। भगवान श्रीहरि के चरणों में प्रेम इस ज्ञान रूपी फल का रस है। ये सब वेदों ने बताया है और श्री रामचरितमानस में जो अनेक प्रसंग है वे सब तोते कोयल आदि रंग बिरंगे पक्षी है। कथा में जो रोमांच होता है वही वाटिका बाग और वन है। जो सुख होता है वही सुंदर पक्षियों का विहार है। निर्मल मन ये माली है और प्रेम रूपी जल से सुंदर नेत्रों के द्वारा माली इसको सिंचता रहता है। जो गावहि चरित संभारे
तेई यही ताल चतुर रखवारे, सदा सुनहि सादर नर नारी। तेई सुरवर मानस अधिकारी, अति खल जे विषयी भग कागा। एहि सर निकट न जाहि अभागा, शंभुक भेक से वार समाना। यहाँ न विषय कथा रसनाना, तेहि कारण आवत ही आहारे। कामिका कबला कविचारे, आवत एहि सर अति कठिनाई। राम कृपा बिनु आई न जाई, कठिन कुसंग कुपंथ कराला। तिनके वचन बाघ हरि ब्याला, गृह कारज नाना जंजाला। ते अति दुर्गम शैल विशाला, वन बहु विषम मोह मद माना। नदी कुतर्क भयंकर नाना, जे श्रद्धा संबल रहित नहीं संतह कर साध। तिन्ह कहूँ मानस अगम, अति चिन्ह न प्रिय रघुनाथ। सियावर राम मेरे प्रभु राम, जय सिया राम जय जय सिया राम, जय सिया राम जय जय सिया राम। जो सावधानी से मानस को गाते हैं वही ये सरोवर के चतुर रखवाले हैं। जो स्त्री पुरुष सदा आदर पूर्वक श्रवण करते हैं वो ये सुंदर मानस के अधिकारी उत्तम देवता है। जो अति दुष्ट और विषयी है वो अभागे बगुले और कौओं के समान है, वो सरोवर के समीप नहीं जाते। मानस सरोवर में घोंगे मेढक और सेवार के समान विषय रस की नाना कथाएं नहीं है तो विषयी लोग वहां नहीं जाते। इसी कारण बेचारे कौवे और बगुले रूपी विषयी लोग वहां आते हुए हृदय में हार बांध जाते हैं, क्योंकि इस सरोवर तक आने में कठिनाइयां बहुत है। श्री राम जी की कृपा बिना ये मानस सरोवर तक कोई नहीं आ सकता। घोर कुसंग ही भयानक बुरा रास्ता है। उन कुसंगियों के वचन बाघ सिंह और सांप है। घर के कामकाज गृहस्थी के भांति भांति के जंजाल है और दुर्गम बड़े बड़े पहाड़ है। मोह मद और मान ही बहुत से विहड़ वन है और नाना प्रकार के कुतर्क ही भयानक नदियां हैं। जिनके पास श्रद्धा रूपी रास्ते में खर्च करने के लिए पूंजी नहीं है, जिनको संतों का साथ नहीं है, जिनको श्री रघुनाथ जी प्रिय नहीं है, उनके लिए मानस सरोवर के जो पथ है वो अगम है। श्रद्धा सत्संग और भगवत प्रेम के बिना कोई मानस सरोवर को नहीं पा सकता। जो करी कष्ट जाई पुनि कोई, जात ही नींद जुड़ाई होई। जड़ता जाड़ विषम उर लागा, गए न मज्जन पाव भागा। करी न जाई शरम जन पाना, फिरी आवै समेत अभिमाना। ज्यो बहोरी को पूछ न आवा, सर निंदा करिता ही बुझावा। सकल विघ्न व्याप ही नहीं तेहि, राम सुकृपा बिलो कहीं जेहि। सोई सादर सरम जनु करई, महाघोर त्रयताप न जरई। ते नर यह सरत जहि न काऊ, जिन्ह के राम चरण भल भाऊ। जो नहाई चहे ही सर भाई, सो सत्संग करऊ मन लाई। असमान समानस चख चाही, भय कवि बुद्धि विमल अवगाही। भय हृदय आनंद उछाहु, उमगे प्रेम प्रमोद प्रबाहु। चली सुभग कविता सरिता सो, राम विमल जस जल भरिता सो। सरजु नाम सुमंगल मूला, लोक वेद मत मंजुल कूला। नदी पुनीत सुमानस नंदिनी, कलिमल तृण तरु मूल निकंदिनी। श्रोता त्रिविध समाजपुर, ग्राम नगर दुहकुल। संत सभा अनुपम अवध, सकल सुमंगल मूल। सियावर राम मेरे प्रभु राम, जय सिया राम जय जय सिया राम, जय सिया राम जय जय सिया राम। यदि कोई मनुष्य कष्ट उठाकर सरोवर तक पहुंच भी जाए तो वहां जाते ही उसे नींद रूपी एक विघ्न फिर आ जाता है। हृदय में मूर्खता रूपी बड़ा कड़ा जाड़ा लगने लगता है।
और जिससे वहां जाकर भी वो अभागा स्नान नहीं कर पाता। इतनी जाड़ में कैसे नहाए, सरोवर में नहीं करता, तो सरोवर में स्नान नहीं करता। उससे उस सरोवर में स्नान और उसका जलपान तो किया नहीं जाता। वो अभिमान सहित लौट आता है। फिर यदि कोई उससे वहां का हाल पूछने आता है तो वो अपने अभाग्य की बात ना कहकर सरोवर की निंदा करके उसे समझाता है। ये सारे विघ्न उसको नहीं बाधा देते, जिसे श्री रामचंद्र जी सुंदर कृपा की दृष्टि से देखते हैं। वही आदर पूर्वक इस सरोवर में स्नान करता है और महान भयानक त्रिताप से, आध्यात्मिक, आदि दैविक और आदि भौतिक तापों से नहीं चलता। जिनके मन में श्री रामचंद्र जी के चरणों में सुंदर प्रेम है, वे मानस सरोवर को कभी नहीं छोड़ते। हे भाई, जो इस सरोवर में स्नान करते हैं, चाहे वो मन लगाकर सत्संग करे, ऐसे मानस सरोवर को हृदय के नेत्रों से देखो। उसमें गोता लगाकर कवि की बुद्धि निर्मल हो गई, हृदय में आनंद और उत्साह भर गया, प्रेम तथा आनंद का प्रवाह उमड़ आया। उससे वो सुंदर कविता रूपी नदी बह निकली, जिसमें श्री राम जी का निर्मल यश रूपी जल भरा है। इस कविता रूपिणी नदी का नाम सरयू है, जो संपूर्ण सुंदर मंगलों की जड़ है। लोकमत और वेदमत इसके दो सुंदर किनारे हैं। यह सुंदर मानस सरोवर की कन्या सरयू बहुत पवित्र है। कलयुग के छोटे बड़े पाप रूपी तिनकों और वृक्षों को जड़ से उखाड़कर फेंकने वाली है ये सरयू नदी। तीनों प्रकार के श्रोताओं का समाज ही इस नदी के दोनों किनारे पर बसे हुए पुर गांव और नगर है, और संतों की सभा ही सब सुंदर मंगलों की जड़ अनुपम अयोध्या जी हैं। राम भगति सुर सरित ही जाई, मिली सुकीरति सरजु सुहाई। सानुज राम समर जसु पावन, मिले महान दुसोन सुहावन। जुग विच भगति देव धुनि धारा, सोहति सहित सुबीरत विचारा। त्रिविध ताप त्रास कति मुहानी, राम स्वरूप सिंधु समुहानी। मानस मूल मिली सुर सरिहि, सुनत सुजन मन पावन करिहि। बीच बीच कथा विचित्र विभागा, जनु सरि तीर तीर वन बागा। उमा महेश विवाह बराती, ते जलचर अगणित बहु भांति। रघुबर जनमानंद बधाई, भवर तरंग मनोहर ताई। बाल चरित चहु बंधु के, बनज विपुल बहुरंग। नृपराणी परिजन सुकृत, मधुकर बारी विहंग। सियावर राम मेरे प्रभु राम, जय सिया राम जय जय सिया राम, जय सिया राम जय जय सिया राम। सुंदर कीर्ति रूपी सुहावनी सरयू जी राम भक्ति रूपी गंगा जी में जाकर मिली है। छोटे भाई लक्ष्मण सहित श्री राम जी के युद्ध का पवित्र यश रूपी सुहावना महानद सोन उसमें आ मिला है। दोनों के बीच में भक्ति रूपी गंगा जी की धारा ज्ञान और वैराग्य के सहित शोभित हो रही है। ऐसे तीनों तापों को डराने वाली ये तिमोहानी जो नदी राम स्वरूप रूपी समुद्र की ओर जा रही है। इस कीर्ति रूपी सरयू का मूल मानस श्री रामचरित है और यह राम भक्ति रूपी गंगा जी में मिली है। इसलिए ये सुनने वाले सज्जनों के मन को पवित्र कर देगी। इसके बीच बीच में जो भिन्न भिन्न प्रकार की विचित्र कथाएं हैं, वही मानो नदी तट के आसपास के वन और बाग हैं। श्री पार्वती जी और श्री शिव जी के विवाह के बराती इस नदी में बहुत प्रकार के असंख्य जलचर जीव हैं। श्री रघुनाथ जी के जन्म की आनंद बधाइयां ही इस नदी के भंवर और तरंगों की मनोहरता है। चारों भाइयों के जो बालचरित है, वही इसमें खिले हुए रंग बिरंगे बहुत से कमल है। महाराज श्री दशरथ जी तथा उनकी रानियां और कुटुंबियों के सत्कर्म पुण्य ही ये भ्रमर और जल पक्षी है। सिय स्वयंवर कथा सुहाई, सरित सुहावनी सोच बिछाई। नदी नाव पटु प्रश्न अनेका, केवट कुशल उत्तर सविवेका। सियावर राम मेरे प्रभु राम, जय सिया राम जय जय सिया राम, जय सिया राम जय जय सिया राम। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे,
हरे राम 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 हरे हरे। निताई गौर हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल। निताई गौर हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल। गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल। जय जय श्री गुरु गौरांग गांधर्विका गिरधार जीव की जय। जय जय श्री गुरु गौरांग गांधर्विका गिरधार जीव की जय। जय जय श्री गुरु गौरांग गांधर्विका गिरधार जीव की जय। गौर प्रेमानंदे हरि हरि बोल, दंडवत प्रणाम।